आपने भी बीएसएफ एससीएम का फॉर्म तो भर दिया, लेकिन आपकी भी समस्या यही है कि कीबोर्ड पे देख रहे हो, फिर सामने देख रहे हो, फिर कीबोर्ड पे देख रहे हो और सामने देख रहे हो, मतलब सामने देख करके टाइपिंग आपसे नहीं हो रही है। तो मान लीजिए आपका सिलेक्शन भी नहीं होगा, क्योंकि अगर आप कीबोर्ड पे देख के टाइपिंग करोगे तो फिर पेज सेट देख के टाइपिंग कैसे करोगे, और कंफ्यूजन से हो जाओगे और वहां पे आपकी टाइपिंग बिगड़ जाएगी दोस्तों। तो इसका एक तरीका है कि अभी आपको सही करना पड़ेगा। अगर आपने सही कर लिया तो ही आपका सिलेक्शन होगा, वरना ये सोच रहे हो कि मैं तो कीबोर्ड पे देख के 30 की स्पीड ले आऊंगा, 40 की ले आऊंगा, तो नहीं हो पाएगा। आप